फेंसिडल डीएक्स सिर्फ एक संयोजन दवा है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में कफ केंद्र की गतिविधि को कम करके काम करता है। यह नाक बहना, आंखों से पानी आना, छींक आना, गले में जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से राहत दिलाता है। फेंसिडल डीएक्स सिर्फ भोजन के साथ या भोजन के बिना एक खुराक और अवधि में डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुष्प्रभाव मतली, परेशान पेट और दाने हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी है और आमतौर पर समय के साथ हल हो जाती है। अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। यह दवा चक्कर आना और नींद का कारण भी बन सकती है। इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे चक्कर आना और भी खराब हो सकता है। इस दवा को लेते समय पर्याप्त मात्रा में तरल पदार्थ लेना फायदेमंद होता है। इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको लीवर की बीमारी है, ताकि आपका डॉक्टर आपके लिए उपयुक्त खुराक लिख सके। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। फेंसिडल डीएक्स सिर्फ के लाभ सूखी खांसी के उपचार में सूखी खांसी, जिसे अनुत्पादक खांसी के रूप में भी जाना जाता है, एक ऐसी खांसी है जिसमें कोई कफ या बलगम नहीं बनता है। यह परेशान करने वाला होता है, जो आमतौर पर एक गुदगुदी गले से जुड़ा होता है और यह सर्दी, फ्लू, एलर्जी या गले में जलन के कारण हो सकता है। फेंसिडल डीएक्स सिर्फ सूखी है कि खांसी को कम करता है। यह आंखों से पानी आना, छींकने, नाक बहने या गले में जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से भी छुटकारा दिलाएगा और आपकी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने में आपकी मदद करेगा। यह दवा सुरक्षित और प्रभावी है। फेंसिडल डीएक्स सिर्फ आमतौर पर कुछ ही मिनटों में काम करना शुरू कर देता है और प्रभाव कई घंटों तक रह सकता है। इसे डॉक्टर द्वारा बताए अनुसार लें। जब तक आपको अपने डॉक्टर से सलाह न दी जाए तब तक इसका इस्तेमाल बंद न करें। फेंसिडल डीएक्स सिरप के साइड इफेक्ट अधिकांश साइड इफेक्ट्स के लिए किसी चिकित्सकीय ध्यान की आवश्यकता नहीं होती है और जैसे जैसे आपका शरीर दवा में समायोजित होता जाता है, वैसे वैसे गायब हो जाते हैं। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं। फेंसिडल डीएक्स के सामान्य दुष्प्रभाव पेट की खराबी, तंद्रा। फेंसिडल डीएक्स सिरप का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। इसे मापने वाले कप से नापें और मुंह से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। फेंसिडल डीएक्स सिर्फ भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। अगर आप फेंसिडल डीएक्स सिर्फ लेना भूल गए हैं तो क्या करें? अगर आप फेंसिडल डीएक्स सिर्फ निर्धारित समय पर लेना भूल गए हैं तो जितनी जल्दी हो सके ले लें। हालांकि अगर यह आपकी अगली खुराक का समय हो गया है तो छूटी हुई खुराक को छोड़ दें और अपने नियमित समय पर वापस जाएं। खुराक को दोगुना न करें। फेंसिडल डीएक्स सिर्फ कैसे काम करता है? फेंसिडल डीएक्स सिर्फ 2 दवाओं का एक मिश्रण है, क्लोफेनिरामाइन मैलेट और डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड।
जो सूखी खांसी में राहत देता है। क्लोफेनेरेमाइन मैलेट एक एंटी-एलर्जिक है जो एक केमिकल मैसेंजर हिस्टामाइन के प्रभाव को रोककर एलर्जी से जुड़ी खांसी को कम करने में मदद करता है। डेक्स्ट्रामेथोफेन हाइड्रोब्रोमाइड एक कफ सप्रेसेंट है जो मस्तिष्क में कफ सेंटर की गतिविधि को कम करके खांसी से राहत देता है। इस्तेमाल करना सुरक्षित है। अपने चिकित्सक से परामर्श करें। गर्भावस्था के दौरान फेंसिडल डीएक्स सिर्फ का इस्तेमाल करना असुरक्षित हो सकता है, हालांकि मनुष्यों में सीमित अध्ययन है। जानवरों के अध्ययन ने विकासशील बच्चे पर हानिकारक प्रभाव दिखाया है। आपका डॉक्टर आपको इसे निर्धारित करने से पहले लाभ और किसी भी संभावित जोखिम का वजन करेगा। कृपया अपने चिकित्सक से परामर्श करें। क्या फेंसिडल डीएक्स सिर्फ को स्तनपान के दौरान इस्तेमाल करना सुरक्षित है? सुरक्षित अगर निर्धारित है। फेंसिडल डीएक्स सिर्फ को स्तनपान के दौरान इस्तेमाल करना संभवतः सुरक्षित है। सीमित मानव डेटा से पता चलता है कि दवा बच्चे के लिए किसी भी महत्वपूर्ण जोखिम का प्रतिनिधित्व नहीं करती है। क्या फेंसिडल डीएक्स सिर्फ लीवर की बीमारी के लिए सुरक्षित है?